अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपके साथ खांसी से आराम के लिए एक बेहतरीन नुस्खा शेयर करेंगे। खांसी किसी भी इंसान को बेचैन कर देती है और सर्दियों का मौसम आते ही खांसी के मसाइल भी सामने आना शुरू हो जाते हैं। खांसी को खत्म करने के लिए हम अक्सर घर में कई टोटकों का भी इस्तेमाल करते हैं। शहद, अदरक, दालचीनी से हम काफी हद तक खांसी पर काबू पा लेते हैं। मगर क्या आप जानते हैं कि खांसी के इलाज के लिए अनानास बहुत ही मुफीद साबित होता है। अनानास एक ऐसा फल है जो बहुत खुश जायका होता है और इसीलिए सब इसे खाना पसंद करते हैं। अनानास के अंदर ऐसे एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो कि क़ुव्वत मुदाफ़अत को मजबूत बनाते हैं, जबकि ये निज़ाम हाज़मा के लिए भी नहायत ही मुफीद है। इन तमाम फ़वाइद के अलावा अनानास खांसी और नज़ले के लिए भी बेहद फ़ायदेमंद फल है। इसमें मौजूद एंजाइम ब्रोमीलियन में यह खासियत होती है कि ये एलर्जी और इन्फेक्शन को ठीक कर देता है। आज हम आपके साथ अनानास के जरिए खांसी का इलाज करने के तरीके शेयर करेंगे। पहला जो तरीका है उसमें जो चीज़ें आपको चाहिए वो है अनानास का रस और शहद। ये खांसी को दूर करने का सबसे आसान तरीका है, जिसमें आप एक बड़ा चम्मच शहद लीजिए और इसमें आधा नीम गर्म अनानास का रस मिला लीजिए। इसको मिलाने के बाद गरम गरम पीने से बहुत जल्द आपकी खांसी दूर हो जाएगी। दूसरे तरीके में आपको अनानास का रस चाहिए, शहद, नमक और काली मिर्च। खांसी को दूर करने के लिए आप 1 कप अनानास का रस, 1 चम्मच शहद, 1 चुटकी नमक और 1 ही चुटकी काली मिर्च लीजिए। इन तमाम चीज़ों को आप अच्छी तरह यकजा कीजिए और इसे दिन में 3 मरतबा पीने से खांसी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल ब्यूटी टिप्स इन उर्दू को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।